अरे लकड़ी वाले भैया तो आज घर पर है, चलो मैं अपनी लकड़ी को दिखा देती हूँ। अरे भैया मेरी इस लकड़ी को देखना जरा। अरे बहन जी, ये लकड़ी तो अंदर से पूरी खराब हो चुकी है। ये लकड़ी को कीड़ों ने खाकर खोखला कर दिया है। बताता हूँ, रुको। ये देखो, ये पूरी खराब है। मैंने तो बस लकड़ी को देखने के लिए कहा था, तुमने तो मेरी लकड़ी को ही तोड़ दिया। मुझे नहीं पता, मुझे नई लकड़ी चाहिए। अच्छा, तुम्हें इस खराब लकड़ी के बदले नई लकड़ी चाहिए? चलो कोई नहीं, मैं बना देता हूँ। वो लड़की जानती थी मैं उसकी लकड़ी को मार कर देखूंगा और उसकी लकड़ी टूट जाएगी और वो मुझसे नई लकड़ी फ्री में मांग लेगी। अगर उस बहन ने मुझसे ऐसे ही मांगा होता तो मैं फ्री में दे देता, लेकिन क्या करूँ, सब लोग मेरा फायदा उठाते हैं। आज भी मुझे अपने जेब के पैसे ही देना पड़ेगा मालिक को। अरे मोनू, तू सबकी मदद करता है लेकिन तेरी कोई नहीं करता। नहीं मालिक, अच्छा काम करने वालों को ये लोग जरूर सपोर्ट करते हैं। देखना, ये लोग लाइक सब्सक्राइब कर देंगे। मुझे इन पर पूरा भरोसा है और कमेंट में ये वाला दिल भी भेज देना दोस्तों।